लड़का गाड़ी में बैठी होती है। अभी एक लड़की आके गाड़ी के शीशे अंडा मारती है। फिर लड़का गुस्सा होकर बाहर आती है। लड़की वहाँ से भागने लगती है। लड़का भी लड़के के पीछे जाती है। अभी वहाँ पर एक लड़की आ जाती है। लड़का आके देखती है शीशे को सफाई कर रही थी। अब लड़का लड़की को कहते है क्या कर रही हो। लड़की कहती है गाड़ी का शीशा सफाई कर रही थी। अब लड़का कहती है कितना पैसे हुआ। लड़की कहती है 500 हुई। लड़का कहे इतना पैसे हुआ। फिर लड़की बोलती है मेरे को बहुत पैसे का जरूरत है। फिर लड़का पैसा दे देती है। लड़का लड़की का कपड़ा देके सा करती है। फिर लड़का लड़की के पीछे जाती है। जाके देखती है पहली वाली लड़की भी मिला था दूसरी वाली लड़की के साथ। उनके पीछे जाते है। जाके देखती है लड़का बच्चे को खिला होता है। लड़का देख के शौक हो जाती है। ऐसे लड़की के लिए लाइक कर देना।